पोपट को मार डालूंगा। नहीं नहीं नहीं, इसके बाप को भी मैंने ऐसे ही वैक्यूम क्लीनर से मारा था। इसको नहीं मार सकते ऐसे, ये पाप है। मार दिया। मुझे पता है कि कूची को किसने मारा है। बिल की वजह से मेरा तोता कभी नहीं उठेगा, मेरा पोपट कभी नहीं उड़ेगा। Rest in peace. But he's resting in pieces. माझा नवीन